हेलो दोस्तों, आज के व्लॉग में देख सकते हैं ये बड़ी जात की बत्तख है। काफ़ी बड़ी बत्तख है, देख सकते हैं। 4 बत्तख है। वीडियो कैसी लगी दोस्तों, आप लोग कमेंट बताएं। एक ही कलर की है, 4 कलर की, चारों एक ही कलर की है, वाइट कलर की, देख सकते हैं। काफ़ी बड़ी बत्तख है।